गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ईटिंग विद लकी रॉय। सो आज मैं 3x स्पाइसी नूडल खाने जा रही हूँ, जो वर्ल्ड का सबसे स्पाइसी नूडल माना जाता है। ट्राई करने जा रही हूँ। तो इसके साथ ये सॉस आए कुछ, और ये कुछ फ्लेक्स है, चिली फ्लेक्स लग रहा है मुझे ये। तो मैंने इसको यहाँ पे उबाल के रख रखा है। तो इसको मुझे फोक से नहीं खाना आज, इसको मुझे खाना है चॉपस्टिक से। लोगों ने भी इसको ट्राई किया पर वो पूरा नहीं खा पाते। मैं ट्राई करती हूँ कि मैं खा पाती हूँ कि नहीं खा पाती, देखते हैं। सो मैं इसमें ये डाल देती हूँ सबसे पहले। इसकी स्मेल बहुत अलग ही है, थोड़ा स्वीट्स और थोड़ा चिल्ली जैसा स्मेल आ रहा है इसका। और ये पता नहीं क्या है, फ्लिक्स है कुछ। ये चिल्ली फ्लिक्स है, पता नहीं कौन सा फ्लिक्स है। इसमें डाल के देखते हैं। ये कुछ पेपर फ्लिक ऐसे कुछ है, और इसमें ये दाने हैं। ये तिल के दाने लग रहे हैं, वाइट तिल लग रहा है इसमें, और कुछ पेपर है इसमें। तो इसको मिक्स कर लेते हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ कि ये कैसा लगता है। इसकी स्मेल से ही लग रहा है बहुत स्पाइसी होगा ये। इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ। ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। तो मैंने 3 पैकेट ऑर्डर किया था। ये 3x है, 3x स्पाइसी नूडल्स। वर्ल्ड का सबसे स्पाइसी है ये नूडल, लोग कहते हैं। तो मैंने एक ही पैकेट अभी खाने जा रही हूँ मैं, एक ही पैकेट। अब देखते हैं ये कितना स्पाइसी है। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। सो गाइस, ये मिक्स हो गया है। इसकी स्मेल बहुत अलग और बहुत अजीब सा लग रहा है। आई होप मैं इसे पूरा फिनिश कर पाऊँ। सो गाइस, मैं इसको पूरा मिक्स कर लिया है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। बहुत लोगों ने ट्राई किया है इसको खाने के लिए, पूरा फिनिश करने के लिए, पर कोई नहीं कर पाता है क्योंकि बहुत स्पाइसी है वर्ल्ड का। सो गाइज, आज मेरे पास है, मुझे इसे पूरा फिनिश करना होगा। तो मेरे इसको खाने के बाद ही मैं यहाँ पे खा सकती हूँ। यहाँ पे मेरे मीठी ब्रेड है, और यहाँ पे चॉकलेट रखी है मेरे पास। ले रही तो इसका जो कुछ स्मेल है जो गले में बिल्कुल लग रहा है। सो गाइज, ट्राई करते हैं। फर्स्ट बाइट। मुझे डर भी लग रहा है कि मैं इसे खा पाऊंगी। बहुत स्पाइसी है, बहुत ज़्यादा।
अभी से ही पूरा मुंह जलने लगा मेरा। माय गॉड, रियली बहुत स्पाइसी है। बहुत, मेरा पूरा मुंह जल रहा है। मैं पूरा खाने के बाद ही खा सकती हूँ सब। पूरा जल रहा है मेरा। बहुत गर्मी लग रही है। रियली बहुत स्पाइसी है। इसको खाने के बाद मुझे मतलब चक्कर सा आ रहा है, कुछ गले में जल रहा है, पेट भी जल रहा है, ऐसा मुझे लग रहा है। मेरा पेट पूरा जल रहा है, पूरा मुंह जल रहा है। बहुत स्पाइसी है। जो स्पाइसी नहीं खा पाता प्लीज़ उसे इसे ट्राई मत करना। बहुत स्पाइसी है। बहुत बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। गला, फेस सब कुछ जल रहा है। दिस इज टू स्पाइसी। सो गाइस, फिनिश हो गया है। बहुत बहुत स्पाइसी है। सो गाइस, आई एम डन। फिनिश कर लिया पूरा। मुझे लग नहीं रहा था मैं पूरा फिनिश कर पाऊंगी, बट कर दिया है। पहले इतना नहीं लग रहा था, तो खाने के बाद कुछ ज़्यादा ही लग रहा है।
मुंह पूरा मुंह, गला और पेट पूरा जल रहा है। जो स्पाइसी नहीं खा पाता प्लीज़ ट्राई मत करना। पूरा फेस बर्न कर रहा है, पूरा जल रहा है मेरा। बहुत स्पाइसी है रियली, बहुत ज़्यादा स्पाइसी, बहुत ज़्यादा। वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा स्पाइसी नूडल है ये, कोरियन। पर मैंने पूरा फिनिश कर लिया, बहुत जल रहा है। पूरा जल रहा है फेस मेरा, मत ट्राई करना। इसका जलन कम नहीं हो रहा, इसका जलन बढ़ता जा रहा है, इसका जलन बढ़ता ही जा रहा है। इसका स्पाइसी नहीं जाने वाला। बहुत तीखा है, बहुत ज़्यादा। सो गाइस मैंने 3x स्पाइसी नूडल्स, जो वर्ल्ड का सबसे स्पाइसी नूडल है, तो मैंने इसे पूरा फिनिश कर लिया है। तो लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। सो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो पे। ओके बाय।